हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फैंटासी ब्लास्टर्स में। तो फाइनली जिस रिज़ल्ट का हमें बेसब्री से इंतज़ार था वो रिज़ल्ट आ चुका है राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी का। और जैसा कि मैंने पहले ही प्रेडिक्ट किया था, आपकी जो टाइपिंग टेस्ट की डेट है वो लगभग मई के लास्ट वीक में हो सकती है। और आप यहाँ नोटिफिकेशन में देख सकते हैं कि 26 मई को आपकी यहाँ पर जो कंप्यूटर टेस्ट होगा वो रखा गया है, जो कि आपके जयपुर में होगा। तो चलिए अब इसके साथ साथ हम जो कट ऑफ है वो भी देख लेते हैं कि फाइनली इनकी कितनी कट ऑफ गई है। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने कट ऑफ है जिसमें नॉन टीएसपी एरिया की कट ऑफ आप देख सकते हैं। जनरल की कट ऑफ है वो 196 गई है। और इसमें जो मेजर चेंजेस फिर से हुए यहाँ पर EWS, जो कि आप देख सकते हैं 224 224 नंबर यहाँ पर EWS की कट ऑफ गई है। तो किसने प्रेडिक्ट नहीं किया था कि EWS की कट ऑफ जनरल से भी हाई जाएगी, लेकिन लास्ट टाइम जैसे ही अभी भी इसकी कट ऑफ जो है वो हाई गई है। और उसके साथ साथ आप सारी कैटेगरी की कट ऑफ यहाँ देख सकते हैं। और बात करें अगर टीएसपी एरिया की, तो टीएसपी एरिया में आप यहाँ पर आबू रोड की कट ऑफ देख सकते हैं। देन प्रतापगढ़ की, वीडियो को पॉज करके आप ये कट ऑफ देख सकते हैं। देन यहाँ पर टीएसपी ब्लॉक बांसवाड़ा और डूंगरपुर। तो ये सारी कट ऑफ कुछ इस टाइप से है। और इसकी जो पीडीएफ है वो आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी, और जिसका लिंक है वो मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। देन आप पीडीएफ डाउनलोड करके इजीली ये कट ऑफ देख सकते हैं। तो चलिए, इसी तरह की से और अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और जैसा कि ये टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है, तो ऑल द बेस्ट। तो अभी से आप हार्ड वर्क करने लग जाइए। थैंक यू।